भाई साहब ये 4:30 बज गए, फिर भी अभी तक बारिश नहीं रुक रही है यार। अब यहाँ से घर कैसे जाऊँ ये चिंता है मेरे को। नमस्कार, स्वागत है आप सबको फिर से एक नए वीडियो में। तो मैं बकरी चराने आया था, मेरे बकरी कहाँ चले गए पता नहीं चल रहा है। उधर चले गए, वो झाड़ी हिल रहा है। तो बारिश एकदम मूसलाधार बारिश हो गई। अभी ये पेड़ के नीचे मैं हूँ, ये पेड़ के सहारे में मैं यहाँ हूँ। तो नहीं तो 2 दिन हो गए लगातार बारिश हो रहे हैं। अभी धूप कर रहा था, यहाँ आने से पहले धूप कर रहा था, इसलिए मैं छतरी वगैरह कुछ नहीं लाया और ऐसे ही चला आया। तो अभी बारिश कर रहा है यार, ये देखिए। अब यहाँ से घर कैसे जाऊँ ये चिंता है मेरे को। भाई साहब ये 4:30 बज गए, फिर भी अभी तक बारिश नहीं रुक रही है यार। अब घर कैसे जाऊं। ये देखिए ऊपर ये पेड़ है जो, उसके वजह से पानी मेरे तरफ थोड़ा कम गिर रहा है। तो मैं क्या बोल रहा था, उसके वजह से थोड़ा मेरे तरफ कम पानी गिर रहा है, इसलिए यहाँ पर रुका हुआ हूँ। वो देखिए अब यार 4:30 बज रहा है, इधर भीग चुका हूँ। देखिए पूरा पीछे तरफ पूरा भीग चुका। मैं इसलिए घर नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मोबाइल बचाना है भाई मेरे को, तो मोबाइल भीग जाएगा यार। तो यहाँ पे खड़े खड़े अभी ऐसे चुपचाप तो रहना नहीं बने, कुछ ना कुछ तो फन करेंगे ताकि याद रहे अगले कई सालों तक। भाई साहब ये बारिश में यहाँ पे रुका हूँ, इसका कुछ ना कुछ तो मेमोरी होना चाहिए यार। कुछ ऐसे यादगार करेंगे, कुछ ऐसे फन करेंगे ताकि आगे चलकर हमको ये याद आए, ये पेड़ देखने से वो बात याद आए। यूट्यूब के जितने फैमिली आज कुछ ऐसे करेंगे जो अब पहले कभी नहीं हुआ है। एकदम चिल्लाने का मन कर रहा है। अभी मैं घर से निकल रहा था तो एकदम धूप निकल रही, तो तब मम्मी को बोला मैं बारिश शायद नहीं आएगी, इसलिए छतरी नहीं लाया मैं। यार ये गलती हो गई मेरी किस्मत ही खराब है, मेरी किस्मत ही खराब। चलो ये एक एक्सपीरियंस हो गया लाइफ में, आगे जाके याद आएगी। यार ये बात हो गया इंतजार, अब भीगेंगे साला। ये मोबाइल को भाड़ में जाने दो, एक मेमोरी रहेगी हमारी। पूरा अभी उधर जाएंगे भीगेंगे। ये आ गए, इधर पानी पूरा पानी हो गया। वैसे तो मन मेरा पहले भी रातों में अक्सर ही चाहत के हाँ सपने संजोता था। पहले भी धड़कन ये धुन कोई गाती थी, पर अब जो होता है वो पहले न होता था। भाई साहब हमारा गाना सुन के ऊपर वाले को पता नहीं क्यों ऐसा बुरा लगा कि वो बारिश ही बंद कर दिए। और बोले यार चल अब परेशान मत कर यार, अब तेरी आवाज सुन सुन के पक गए, ले बंद कर दिया बरसात। ठीक है अब घर चला जा। ठीक है तो गाइस अभी कम्प्लीटली बारिश बंद हो चुकी है और हम भी कम्प्लीटली भीग चुके हैं। इधर थोड़ा नहीं भीगा है क्योंकि थोड़ा मोबाइल का भी ख्याल रखना होता है यार। ये आज ब्लॉग शूट कर लूंगा, उसके बाद खराब हो जाए तो मेरे पास और मोबाइल ही नहीं है, मैं रोते रहूंगा रोज। सो इसलिए अभी कम्प्लीटली बारिश थम गई है, अब घर जाएंगे साला। तो ठीक है आज का ब्लॉग को शायद यहीं पर एंड करना पड़ेगा। आगे कुछ और मिलता है तो फिर करेंगे, या तो यहीं से एंड करेंगे। बाय बाय। आप लोग खुश रहे, अपने जिंदगी में सलामत रहे और एंजॉय करते रहिए अपने लाइफ को। जिंदगी 4 दिन की होती है यार, उसको एकदम फुल्ली एंजॉय कीजिएगा। सारा दुख दर्द गम सब भुला दीजिएगा, एंजॉय कीजिएगा मेरी तरह। रुको गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे बकरियों का पेट नहीं भरा है, इसलिए हो सकता है अभी फिर से एक बार यहाँ आना पड़े बकरियों को लेके। तो उनका पेट देखूंगा, अभी अगर नहीं भरा होगा तो फिर से आऊँगा, इसलिए अभी जाएंगे बाद में फिर आएंगे।
सो गाइस अभी क्या है ना, प्रोग्राम में थोड़ा चेंज रहने, क्यों ना वो पत्ता तोड़ के ले जाए जो बकरियां मेरे खाते हैं, ऐसे वाला, ये वाला पत्ता, क्यों ना उसको तोड़ के लिया जाए। एक दो बंडल तोड़ के ले जाता हूँ और घर में ही खिला देता हूँ, क्योंकि अभी उन लोगों को यहाँ आने में थोड़ा फिर मुश्किल होगी, इसलिए ये वाला पत्ता मैं तोड़ के ले जाता हूँ, घर में ही दे देता हूँ उनको। तो मेरे भाइयों और तुम्हारी बहनों, तो मैंने इतना पत्ता इकट्ठा कर लिया। ये देखिए यार, इतना बड़ा बड़ा पत्ता। देखिए इस पत्ते से ही रोटी बनता है मेरे दोस्तों। रोटी हम लोग मड़ुआ बोलते हैं और ओडिया में मंडिया बोलते हैं, उसका रोटी बनता है इसमें, और चावल का भी रोटी बनता है। इतना बड़ा बड़ा पत्ता, इसी से उनका पेट भर जाएगा अभी।